पेमेंट की ज़रूरत है। अच्छा, पेमेंट की, पैसों की ज़रूरत है भाई। आगे आ गए हैं जी 87 87 मॉडल निसान सनी, ये भी इतवार बाज़ार में मौजूद है और इसकी डिटेल भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और आई होप सो कि इसकी जो डिमांड होगी वो मुनासिब सी होगी। ये आप लोग चेक करें जी, कुछ ऐसे नज़र आने वाली जिस गाड़ी की लुक। और इसका ये खुला हुआ है जी बानेट खोल के फिर मैं आपको इंजन भी चेक कराता हूँ इस गाड़ी का। और कितनी टचिंग वाला मामला सर कितना है जी? सर आउटर जो है ना ये शावर, आउटर फुल शावर, लेकिन टचिंग भी है कि नहीं? पीछे करते हैं पीछे, टचिंग नहीं है। ओके, और अभी अंदर से इंटीरियर में आपके साथ शेयर करता हूँ इस गाड़ी का। इस गाड़ी की लुक कुछ ऐसे आपको नज़र आने वाली है जी। इस गाड़ी का इनर के वाले से एवरेज क्या दे रही है सर? तकरीबन 15 से 16 किलोमीटर सर। 15 से 16 दे रही है। और अभी आप मुझे फाइनल डिमांड भी बताएं। एक तो डिमांड होती है, एक फुल एंड फाइनल होता है। सॉरी, 4 तक हो जाएगी, लेकिन प्यार मोहब्बत हो जाएगा 4 में भी बिल्कुल हो जाएगा। आगे आए हैं जी, सिंध नंबर है, 10 मॉडल है, टोयोटा कोरोला GLI में है और सिंध नंबर है। और आई होप सो के इसकी कीमत कम होने वाली है क्योंकि सिंध का नंबर है। और मॉडल मैंने आपके साथ शेयर किया जी। और इसकी जी लुक में आपको इधर से, गाड़ियाँ हैं कहीं काम ख़राब ना हो जाए, इधर से मैं आपको दिखाता हूँ। तो अगर दूर से आपको मैं दिखाऊँ कुछ ऐसे देखने में नज़र आने वाली है ये वाली गाड़ी। और अभी भाई से मालूम करते हैं, अंदर बैठे हुए हैं यकीनन। भाई क्या अंदर बाहर से है कोई टचिंग वाला मामला कि नहीं? जेन्युइन है, शावर्ड है जी? अच्छा, शावर्ड है भाई का बोलना है। और अभी मैं आपको दिखा देता हूँ जी इस गाड़ी की मज़ीद लुक। तो सर अगर फाइनल इसकी डिमांड बताएं। एक तो डिमांड होती है, फुल एंड फाइनल होता है। फुल एंड फाइनल बताएं सर क्या है? 19.5 तक दे देंगे, 19.50 तक। 4 मॉडल, जी हाँ 4 मॉडल सुजुकी बालिनो। और बालिनो के काफ़ी लोग शौकीन होते हैं क्योंकि बालिनो JXR में, ये भी ज़हन में रखिएगा। और भाई से मालूम करते हैं, 4 मॉडल तो है लेकिन कोई बाहर से टचिंग वाला मामला। ये खोलिएगा, दरवाज़ा ओपन होता है, ये दरवाज़ा खोलता है पीछे से, खोलिए ना। हाँ अभी खोल लगा, लॉक हुई थी। बाहर से है कोई टचिंग वाला मामला सर कि नहीं? शावर है लेकिन टचिंग नहीं है भाई का बोलना है। और ये अगर मैं आपको दिखाऊं तो कुछ ऐसे नज़र आने वाली है। और अगर मैं फ्रंट से इधर ही से मैं दिखा देता हूँ जी। और अगर एक तो सर डिमांड होती है और एक फुल एंड फाइनल होता है, वो अगर बताएं। फुल एंड फाइनल इंजन जो है ना वो बिल्कुल आप चेक कर लेंगे, दुआ देंगे। इशू सिर्फ ये है कि कुछ पेमेंट की ज़रूरत है। अच्छा, पेमेंट की, पैसों की ज़रूरत है भाई को और इस वजह से ये दे रहे हैं। 8 कह रहे हैं फाइनल फुल एंड फाइनल 8 इस बालिनो का जी। और एवरेज क्या दे रही है? एवरेज जो लॉन्ग पे है वो तकरीबन 14 से 15 दे रही है। अच्छा, और शॉर्ट पे 12 दे रही है। और अगर इंजन को बानेट खोला हुआ है, बानेट चेक करते हैं फिर भाई का बोलना है जी इस गाड़ी का। और ये वाली गाड़ी फिर मैं तो कहता हूँ ना जाने दें, आप क्या कहते हैं? ये है जी इस गाड़ी की लुक। भाई का क्या बोलना है, देने वाली बात कर रहे हैं। और ये है जी इस गाड़ी की लुक। आगे चेक करते हैं जी, सुजुकी रावी आ गई है पिकअप और 7 मॉडल है भाई का बोलना है और 8 की रजिस्टर है। तो पहले दूर से इस गाड़ी की मैं लुक आपको दिखाता हूँ जी। कुछ ऐसे नज़र आने वाली है जी इस गाड़ी की लुक। और अगर मैं आपको दिखाऊँ, इस्लामाबाद का नंबर है। अच्छा, और ये है जी गाड़ी की मज़ीद डिटेल। और अभी चेक करते हैं जी इस गाड़ी का इनर चेक करते हैं जी। खोलिएगा, 7 मॉडल है और 8 रजिस्टर है। अच्छा, ठीक हो गया। ये है जी गाड़ी के अंदर से लुक। और एवरेज क्या दे रही है जी? अच्छा, नोट नहीं किया। CNG भी लगी है, जेन्युइन CNG लगी हुई है, CNG भी लगी है, वो भी चालू है और पेट्रोल भी चालू है। डॉक्यूमेंट वगैरह सब कुछ क्लियर है, स्मार्ट कार्ड बना हुआ है मेरे अपने नाम पर है। अच्छा, और एक तो डिमांड होती है ना सर, और एक फुल एंड फाइनल होता है, वो बताएं। डिमांड को छोड़ें, फुल एंड फाइनल। ये जब कस्टमर आएंगे ना, बैठ के बात होगी तब ये फुल एंड फाइनल हो जाता है। अच्छा, डिमांड बता दें। डिमांड 620 गाड़ी की डिमांड कर रहे हैं जी। सिंध नंबर है और 2006 मॉडल है, होंडा की गाड़ी है।
और सिंध नंबर है। जो सिंध नंबर होता है और पंजाब में हो तो थोड़ा सा मुनासिब सी भाई का बोलना होती है, लेकिन यहाँ पे अगर हम चेक करेंगे इस गाड़ी की डिटेल मज़ीद तो भाई से मालूम करेंगे। बाहर से सर शावर्ड कितनी है जी? सारी ओरिजिनल है, अंदर से भी भाई का बोलना है ओरिजिनल है। और अगर बताएं जी इसका फाइनल डिमांड, एक तो डिमांड होती है फुल एंड फाइनल बताएं। 14.5 कह रहे हैं, 14.5। तो अगर आपने इंजन का शौक रख रहे हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ, वेरी सिंपल है। ये है जी इंजन इस गाड़ी का।